New England के धुंध भरे जंगलों के भीतर बसे, विलोब्रुक के उनींदे शहर में एक पुरानी जीर्ण शीर्ण हवेली थी, जिसे Blackwood Manor के नाम से जाना जाता था। इसका उभरता हुआ चाया चित्र आसपास के परिद्रिश्य पर चाया डालता है। इसकी उभरी हुई खिडकियां और ढहते हुए अगरभाग तरासदी की फुसफुसाहट से दूशित अतीत की महिमा की कहानियां कह रहे हैं। किनवदंती है कि एक बार इसकी दीवारों के भीतर एक धनी परिवार रहता था, Blackwoods, जिनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने सम्रिध्धि के बदले में अंधेरी ताकतों के साथ एक समझोता किया था। लेकिन उनकी समपत्ती की कीमत चुकानी पड़ी क्योंकि शाप और अजीब घटनाओं की फुसफुसाहट ने समपत्ती को परिशान कर दिया था। साल बीट गए और हवेली जरजर हो गई और एक प्रेत वाधित अवशेश से ज्यादा कुछ नहीं रह गई। कुछ लोगों ने पास जाने की हिम्मत की, जिन्होंने हॉल के माध्यम से गूंजने वाली भयानक फुसफुसाहटों के बारे में बात की, चांदनी में नृत्य करने वाली वर्नक्रमिय आकृतियों के बारे में और एक ऐसी उपस्थिती के बारे में बताया, जिसने उनकी ह और घबराई हुई हसी से लैस होकर, उन्होंने चर्मराते दर्वाजों से होकर अग्यात के दाइरे में कदम रखा। जैसे जैसे वे हवेली की गहराईयों में भटकते गए, हवा पूर्वाभास की भावना से भारी हो गई, परचाईयां दीवारों पर नृत्य कर रही थी और अंदेखे कोनों से अजीब आवाजें गूंज रही थी, फिर भी अग्यात के रोमांच ने उन्हें अंधेरे के बी जा रही थी, परचाईयां मुड़ती और विकृत होती गई, भया वह रूप धारन करती गई, जो रात के ताने बाने से निकलती हुई प्रतीत होती थी, जैसे ही उन्होंने भागने की कोशिश की तो दहशत फैल गई, लेकिन हवेली मुड़ती और मुड़ती नजर आई, जिससे वे अपनी चपेट में आ गए, हताश और भयभीत होकर उनकी नजर एक छिपे हुए कक्ष पर पड़ी, जिसकी दीवारें अजीब प्रतीकों और रहस्यमय लेखों से सजी हुई थी, यह वही था हवेली के अंधेरे के बीच में, उन्होंने ब्लैक वुड मैनर की चाई को उजागर किया, ब्लैक वुड्स ने वास्तव में अंधेरी ताकतों के साथ एक समझोता किया था, जिससे उनका और उनके शापित मैदान पर कदम रखने का साहस करने वाले किसी भी व्यक्ति का भाग्यत तै हो गया था, जैसे जैसे रात बढ़ती गई, किशोर अत चाई की गूंज और अभिशप्तों की फुसफुसाहट से घिरे हुए एक दूसरे से लिपट गए, ब्लैक वुड्स मैनर में मृतकों की आत्माएं हावी थी, उनकी बेचैन आत्माएं हमेशा चाया में बंधी रहती थी, जो हमेशा उन लोगों को सताती रहती थी, जिन्ह झाल झाल